हेलो फ्रेंड्स, सो दिस इज़ अ ट्रांसफार्मर। सो बेसिकली आपने कभी सोचा होगा कि ट्रांसफार्मर के पास आपको हमिंग साउंड जो है वो सुनाई देता है। सो दोस्तों, हमिंग साउंड का कारण क्या है कि ट्रांसफार्मर की जो कॉइल्स होती हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी कॉइल्स, उनमें से जो फ्लक्स की लिंकेज होती है वो करवाई जाती है थ्रू अ मैग्नेटिक कोर मटेरियल, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल आयरन। एंड दैट मटेरियल बेसिकली, जो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है जो कि फ्लक्स को लिंक करता है प्राइमरी से सेकेंडरी, इट गोज़ अंडर मैनी रिपीटेड साइकिल्स ऑफ मैग्नेटाइजेशन एंड डीमैग्नेटाइजेशन। सो जब भी कोई मैग्नेटिक मटेरियल साइकिल्स ऑफ मैग्नेटाइजेशन डीमैग्नेटाइजेशन के गो थ्रू होता है तो उसमें बेसिकली कॉन्सेप्ट होता है मैग्नेटोस्ट्रिक्शन। मीन्स वहाँ पर जो है वो मटेरियल जो है अपने डायमेंशन चेंज करता है अंडर द एप्लीकेशन ऑफ ऑल्टरनेटिंग करंट देयर, ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज देयर। सो बिकॉज ऑफ दैट जो वहाँ पर ट्रांसफार्मर की कोर में आपने जो शीट्स लगा के रखी हैं वो वाइब्रेट करती हैं और उस वजह से जो है आपको वो हमिंग साउंड सुनाई देता है। शीट्स इसलिए इस्तेमाल करते हैं क्योंकि अगर हम सॉलिड कोर का इस्तेमाल करेंगे तो वहाँ पर जो एडी करंट्स रहेंगे, कॉपर लॉसेज रहेंगे, वो ज़्यादा रहेंगे। तो एडी करंट्स को मिनिमाइज़ करने के लिए वी यूज़ फेरोमैग्नेटिक मटेरियल इन द फॉर्म ऑफ शीट्स देयर, सो दैट कि जो एडी करंट है वो मिनिमाइज़ हो पाए। तो वो ये इन शीट्स की वाइब्रेशन है मैग्नेटोस्ट्रिक्शन की वजह से। सो दैट इज़ द रीज़न रिस्पॉन्सिबल फॉर द हमिंग साउंड प्रोड्यूस बाय ट्रांसफार्मर। थैंक यू।